अभी कैसे उड़ रहा है भाई ये तो। यहाँ चल रहा है पूरा मटेरियल जाता है और वो नीचे फ्यूअर है ना, पीछे से प्रेशर फेंक रहे फ्यूअर है नीचे में कॉपर का। वहाँ 2200 डिग्री सेल्सियस पे वो बाहर आ रहे हैं और पूरा ऐसे साइड है और इसी कारण बन रहा है। वो निकल कहाँ से रहा है, बंद कर रोशन रोशन कहाँ जा रहा है वो? उसमें चार्जिंग हो रहा है। ये ओवरहैंग ट्रेन है, वो पढ़ने से हॉट मेटल निकल रहा है। पढ़ने से? हाँ, ये पढ़ने से पूरा। इसका वो कहाँ है यानी कि जला कहाँ से रही है? तो जलाने का अंदर है ना पूरा, अंदर इलेक्ट्रिकल है क्या पूरा? इलेक्ट्रिक से चल रहा है तो ऊपर से फीड होता है। ऊपर से पूरा टावर टाइप का नहीं है, ऊपर से फीड होता है। और किससे खोल से चला रहे हैं? गोल सिंटर और क्या क्या मिक्स करते हैं। नीचे देख, फ्लैग फॉर्मेशन, फ्लैग फॉर्मेशन देखना, जो ऊपर रह जा रहा है दिख रहा, ब्राउनिश टाइप का जो फ्लोट कर रहा है, वो फ्लैग है। हॉट मेटल निकल रहा है, वो पढ़ने से ऊपर से फीड करते हैं, सिंटर खोल वगैरह चला के। और बताना कुछ।